चिकलेटा, घबराओ मत चिकलेटा। मैं भले ही दिखती अलग हूँ, पर मैं अभी भी तुम्हारी बेस्ट स्ट्रॉन्ग फ्रेंड हूँ। चिकलेटा, वापस आओ। क्या ठीक है मेरे गुरुए? मेरी प्यारी चिकलेटा, तुम कहाँ चली गई? कैली, तुम तो बहुत बड़ी थी। मेरे गुरुए, क्या वह नीचे है? मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा। मुझे राइडर को बुलाना होगा। राइडर, ये मैं हूँ रबल। एक मुसीबत है। क्या विशिंग वेल ने मेरे गुरुए को एक प्रॉपर्टी दिया, फिर वो चिकलेटा के पीछे भागी और एक पत्थर के नीचे बने गड्ढे में गिर गई।